स्वागत है आप सभी लोगों का। आज हम बात करेंगे कफ फ्लू के द्वारा कफ का ट्रीटमेंट सुजोग थेरेपी के द्वारा कैसे किया जाए। तो सबसे पहले हम पॉइंट्स देख के समझ लेते हैं। ये हमारा मेन बॉडी कॉरेस्पॉन्डेंस सिस्टम है। नाम में कंफ्यूज मत होइए, पॉइंट देख लीजिए। ये आपका लंग का आ रहा है, ये आपका अंगूठा है। अंगूठे का ये पाम एरिया होता है, ये वाला एरिया। यहाँ पे आता है आपके लंग के पॉइंट्स। ठीक है, दोनों साइड में आएंगे, लेफ्ट में या राइट में, दोनों साइड में। ये जो आपकी लाइन बन रही है, इससे पहले आपके दोनों लंग्स के पॉइंट आ रहे हैं। ठीक है, ये बताना बड़ा सिंपल है। ठीक है, इधर भी आएगा और इधर भी आएंगे। यहाँ पे लंग के पॉइंट्स आ रहे हैं। ठीक है, ये लंग के पॉइंट्स हैं, बीच में हार्ट का पॉइंट भी आ रहा है। तो ये हमारा मेन करस्पॉन्डेंट बॉडी सिस्टम में आ रहा है। दूसरा पॉइंट जो है वो देखिए हमारी फिंगर में, देख लीजिए। ये फिंगर में आ रहा है, हमारे फिंगर का बीच वाला जो जॉइंट है, ये हमारी फिंगर है, यहाँ पे आ रहा है। ठीक है, ये इंडेक्स फिंगर है, मिडिल फिंगर में है, रिंग फिंगर में है और पिंकी फिंगर में। सारी फिंगर्स में सेंटर वाले हिस्से में ये लंग का पॉइंट आ रहा है। अब कफ में आपको करना ये है कि पहला ट्रीटमेंट है, ये तो सिंपल सब्जेक्ट सब में मैं ये बताता हूँ। मेथी मेरी फेवरेट है, इजीली अवेलेबल हो जाती है। और ये लेना है टेप, ये है सर्जिकल टेप, मेडिकल पेपर वाला टेप है। और आपको करना ये है, ये ट्रीटमेंट बहुत सिंपल है। मैं इसमें 3 या 4 ट्रीटमेंट बताऊंगा, तीनों चारों ट्रीटमेंट आपको एक साथ करने हैं अगर आपको फास्ट रिजल्ट लेना है तो ये हम लगा देते हैं रिंग फिंगर में। अब रिंग फिंगर में, पिंकी फिंगर में मैं एक और बता रहा हूँ अभी ट्रीटमेंट, इसलिए पिंकी फिंगर छोड़ी हुई है मैंने। ये हमने रिंग फिंगर में लगा दिया है, किसी में भी लगा सकते हैं, लेकिन पिंकी फिंगर में मैं अभी कुछ और लगाने जा रहा हूँ। मैं अभी आपको वो दिखाता हूँ। ठीक है, इसको हम साइड से कवर कर लेंगे। मेथी गिरना नहीं चाहिए और ये लूज नहीं होना चाहिए। ये लूज हो जाएगा तो बेकार हो जाएगा। प्रेशर पड़ना चाहिए, अगर प्रेशर नहीं पड़ेगा तो ये काम नहीं करेगा। और ये भी अगर आप लगा रहे हैं और अगर आपको खांसी है तो ये नहीं आपने 2 दिन लगा दिया छोड़ दिया, ये करेंगे तो फिर आपको नुकसान, फायदा नहीं होगा। नुकसान इसमें नहीं होता है साइड इफेक्ट, लेकिन फायदा ना होना, बीमार पड़ जाना तो नुकसान ही है। ठीक है, तो इसलिए इसको आपको ट्रीटमेंट को कंटिन्यू करना है जब तक आप ठीक ना हो जाए। इससे प्रेशर देने से आपकी सांस में अगर फूल रही है उसमें भी फायदा होगा। तो फिंगर को चेंज कर लें, 2 फिंगर कवर कर लें, 3 फिंगर कवर कर लें। ठीक है, लेकिन छोड़े नहीं। और 24 घंटे कोशिश करें कि 24 घंटे लगा रहे। फिंगर अपने एक हाथ में लगाया है, रात में सुबह के समय दूसरे हाथ में लगा दिया, लेफ्ट हैंड में लगा दिया, रात के समय राइट हैंड में लगा दिया। ठीक है, ब्रेक देते रहें। या फिर इससे क्या होगा, आपका फिंगर को ब्रेक्स मिलता रहेगा, क्योंकि गड़ता है और गड़ने से निशान पड़ जाता है। इफेक्ट इससे आपको तुरंत आने लगेगा अगर आप इसको लगाए रखेंगे। छोड़ना नहीं जब तक ठीक ना हो जाए आप। अच्छा, ये हमारा कवर हो गया। अब इसमें आपको सेंटर में एक टेप और लगा के टाइट कर दीजिएगा। ध्यान रखिएगा ये पर्पल ना हो। पर्पल का अर्थ ये है, ऐसा ना हो कि इतना टाइट कर दें कि ऊपर ब्लड जो है आना रुक जाए। अगर ऐसा हो रहा है तो इसको लूज कर लें। ठीक है, इसका ध्यान रखें, क्योंकि कभी कभार कुछ लोग इतना टाइट कर देते हैं, ये यहाँ पे ब्लड का फ्लो ही स्लो हो जाता है। वो बिल्कुल सही नहीं है, उसको ढीला कर ले हल्का सा, अगर ऐसा हो रहा है इस कंडीशन में। ठीक है, और अगर आपको हाथ में लगाने में उलझन हो रही है, पेन हो रहा है, अच्छा साइन है, कोई बुरी बात नहीं है। दिमाग में रखें, इससे कुछ नुकसान नहीं होना है। ठीक है, मेथी लगने से हाथ में कोई नुकसान नहीं होता। सर, अगर आप मेडिकली भी देखें तो मेथी आपको कोई नुकसान नहीं करेगी। ये है, ये आपको पता है क्या है? ये एक सीड है जिसको हम गार्लिक कहते हैं। आपको ये ले लेना है लहसुन, और लहसुन को आधा काटना है। तो मैंने क्या किया, एक लहसुन लिया साबुत और उसको बीच से काटा। ठीक है, अब सबको पता ही है लहसुन क्या होता है, इसलिए मैंने ये सवाल पूछा नहीं।
ये हमने जो अंदर वाला जहाँ से काटा, ये जो है ये फ्रेश है, ये देख रहे हैं आप। एक ये गोला है, ये ऐसे लगाया, इसको लंग की तरह, लंग के शेप में लगाना है। लंग के शेप का मतलब क्या है, जैसे मैं लगा रहा हूँ ऐसे लगा दीजिए, हाथ को ऐसे करे हुए ऐसा लग रहा है, इस शेप में हमने इसको लगा दिया। ठीक है, इसको हमने पिंकी फिंगर पे ये आप लहसुन जो है चेंज करते रहिएगा, इसको हाथ जो है धो लीजिएगा क्योंकि इसमें स्मेल आती है लहसुन की। और इसको आप रेगुलर चेंज करिएगा। मेथी जो है आपने जैसे कि इसका निकाल कर, और आपने चाहे मेथी भी रिप्लेस कर दीजिए, नया मेथी लगा लीजिए। अगर मेथी कम है तो उसको रीयूज़ कर लीजिए, कोई इशू नहीं है। ठीक है, डिपेंड करता है आपके पास अवेलेबल कितना, अवेलेबल कोई भी चीज़ की अवेलेबिलिटी कितनी है। ठीक है, रिसोर्स को यूज़ करिए ढंग से, कम है तो उसको रीयूज़ करिए, क्योंकि हम जनरली इसको रीयूज़ नहीं करते हैं। हम 24 घंटे के बाद मेथी चेंज कर लेते हैं, लेकिन अगर नहीं है तो आप रीयूज़ भी कर लीजिए, कोई इशू नहीं है उससे। अब तीसरा जो ट्रीटमेंट है, ये दो ट्रीटमेंट है, एक तो ये मेथी आपको लगानी है, एक लहसुन आपको यहाँ लगाना है। ठीक है, ये हमारे लहसुन छोटा था तो मैंने फिंगर के हिसाब से लगा लिया। ठीक है, छोटी फिंगर में। ये होता है जिसको हम कहते हैं मोस्का। ठीक है, ये मोस्का नहीं होगा, धूप बत्ती ले लीजिए, जला लीजिए। ठीक है, धूप बत्ती की अभी हमें करनी है सिकाई। तो सिकाई कहाँ पे होगी, लंग को, लंग का जो एरिया है थंब वाला, इस पे हमें सिकाई करनी है। ठीक है, ये हमारे पास ये जो थंब का ये एरिया है, इसमें आपको क्या करना है, धूप बत्ती से या किसी चीज़ से हल्की सी गर्माहट देनी है। धूप बत्ती ज़्यादा धुएं वाली ना हो इसमें, जैसे मोस्का हम इसलिए इस्तेमाल करते हैं, इसका धुआं ज़्यादा नहीं होता है। इसे ऐसे स्मोकलेस भी आते हैं जिसमें स्मोक नहीं बनती है बिल्कुल भी। तो मोस्कास अलग अलग प्रकार के आते हैं। हल्की हल्की तेज जला ना दें, हल्की हल्की आंच से सिकाई करें। और इसको क्या है, एवरी डे सिकाई करनी है। इसको करने पे तुरंत पेशेंट को फ़र्क लगना शुरू हो जाएगा। अगर पेशेंट को रिलीफ मिला है तो कुछ घंटे बाद, जैसे 5-6 घंटे बाद दोबारा से मोस्का करें उनको। ठीक है, अब ऐसे 1-2 मिनट, क्योंकि गर्मी आजकल ज़्यादा है तो जला ना दें पेशेंट को। और ऐसे आपको सिकाई देनी है पेशेंट को, आगे भी और पीछे भी हल्का हल्का। ठीक है, ये हो गया मोस्का से। ये इसमें जो गर्मी देख रहे हैं आप, ये काफ़ी तेज होती है इसकी। ये हमने लंग के जो पॉइंट है, ये लाइन है, ये लाइन देख रहे हैं आप, इसमें हमने सिकाई दी है। ये बहुत अच्छी तरह रिजल्ट देता है, इसका रिजल्ट काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी पेशेंट को काफ़ी अच्छा आराम मिलता है। ठीक है, ये हो गया मोस्का से। मोस्का को हमने बुझा दिया, हो गया, इतना नहीं। अब हम इसमें एक पॉइंट देख लेते हैं। ये जो हमने देखा है, सांस का भी इसी में कवर कर लेते हैं, क्योंकि खांसी सांस में भी प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ पे लाइन देखिए, देख रहे हैं। हम क्या करेंगे, केवल सिंपल तरीके से केवल इसी को कवर करेंगे। अगर बेस्ट तरीका करना है, आप वी शेप का बना लीजिए। ठीक है, फिर लगा लीजिए, वो थोड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन अगर आपको सिंपल ही करना है तो एक स्ट्रेट लाइन भी खींच लीजिए। किसकी खींचनी है बता रहा हूँ, काली मिर्ची लेनी है और काली मिर्ची से स्ट्रेट लाइन बनानी है। ठीक है, टेप पर स्ट्रेट लाइन मतलब सीधे सीधे काली मिर्ची को टेप पर चिपकाना है। तो दो तरीके से है। बेस्ट तरीका क्या है, वी शेप में। वी शेप में कैसे बनाना है दिखाता हूँ। काली मिर्ची जो हो, बहुत ऊंची नीची ना हो। साइज को देख लें कितना है। ये जो मेरा अंगूठा है यहाँ से है, और यहाँ से ये पूरा अंगूठा यहाँ तक आना है। ठीक है, तो ये पूरी जो है इतना लंबा
यहाँ तक मुझे चिपकाना है। अच्छा, इसमें साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं, पर ट्रीटमेंट छोड़े ना, क्योंकि इफ़ेक्टिव ही नहीं आएगा तो साइड साइड इफ़ेक्ट ना होने का क्या फ़ायदा अगर इफ़ेक्ट ही नहीं आ रहा है। ये हमने ऐसे लगा दिया। ये इसको हमने सेंटर में लगाना है, ये थोड़ा साइड में है। अभी हम इसको टाइट करेंगे, ठीक है। और हाँ, ऐसा नहीं करिएगा बिल्कुल भी कि ट्रीटमेंट एक दिन करा और 2 घंटे लगा के छोड़ दिया, नहीं। अगर ऐसा करना तो मत करिए, बेटर करना है इसको प्रॉपरली करिए, और इसमें आपको रिजल्ट भी अच्छे दिखेंगे। सांस नहीं आ रही है, ऑक्सीजन की कमी है, ये पॉइंट है, ये पॉइंट तुरंत आपको इफेक्ट करेगा। इसमें आपको कुछ नहीं लग रहा है, कोई दवा नहीं हो रही है, कोई दवा नहीं चाहिए इसमें आपको, दवा नहीं भी मिल रही, आप इसको करिए ट्रीटमेंट। अब हम इसको वी शेप में कवर करेंगे, अभी देखिएगा। ऐसे लगा लिए तो बहुत बढ़िया है, ना लगा पाए तो स्ट्रेट लाइन, ठीक है। जैसे मैं बता रहा हूँ, ये भी आपका ये एकदम स्ट्रेट लाइन है, ये बहुत बढ़िया है। यहाँ से कम उनका जो गला का हिस्सा है वो कवर हो गया, बाकी मेथी ने यहाँ पे पूरे लंग को कवर कर लिया, ठीक है। लंग मेथी का जो पॉइंट है, तो ये अगर आप ऐसे लगा लेते हैं एक स्ट्रेट लाइन और मेथी लगा लेते हैं, सफिशिएंट है। ये जो मैं बता रहा हूँ ये थोड़ा एक्स्ट्रा है, ऑप्शनल है, करना चाहें तो करें, घबराने की ज़रूरत नहीं है अगर ये नहीं समझ में आया। मेथी समझ में आ गई होगी, और ये सीधी लाइन काली मिर्च की एकदम समझ में आ गई होगी। ये भी ऐसे है, कोई इसमें इशू नहीं है इसको लगाने में। जी, हमारे पॉइंट्स को आपको पेनफुल पॉइंट्स मिलेंगे, जैसे आप प्रेशर करने पे पेनफुल पॉइंट्स मिल रहे होंगे कि कहीं कहीं पेन ज़्यादा होगा। अब हमें इसको टेप करना है। ये याद रखें, अंगूठा को सीधे देखें, और सीधे देखने पे आपको ये देखना पड़ेगा कि ये एकदम स्ट्रेट सेंटर में लगी होनी चाहिए। ये जो है, ये अंगूठे के एकदम सेंटर में होना चाहिए। इसको देख लीजिएगा ऊपर से, एकदम सामने से देखना है, ठीक है। तभी आपको पता चलेगा स्ट्रेट लगी है कि नहीं लगी है, वरना वो साइड से कभी देखने में वो टेढ़ी लग जाती है, फिर पॉइंट सही नहीं बैठते हैं। और पॉइंट सही एवरीडे में भी गड़बड़ हो जाती है, रोज आप लगा रहे हो तो कभी कभार पॉइंट्स सही गड़बड़ हो जाते हैं। ये हमने इसको कर दिया अच्छी तरह। ये देखिए, ये हम ऐसे टेप लगा रहे हैं, इसको हमने ऊपर से टेप लगाया है, कुछ नया नहीं किया है। एक और टेप लगाया और ये अच्छी तरह टाइट कर दिया, ठीक है। ये यहाँ से प्रेशर आ गया। अब पेशेंट को बस बोल दीजिएगा ये प्रेशर देते रहें, ढंग से लगाइएगा, मगर कोई फ़ायदा नहीं है वरना। ये आ गया टाइट, ये हो गया, ठीक है। ये आपकी मेथी हो गई, ये आपका ये हो गया, ये हो गया। अब हम एक बताते हैं, एड्रेनलिन। एड्रेनलिन को एक्टिवेट करना होता है, ठीक है। अगर फ्लू के कारण कफ हो रहा है तो बॉडी में एड्रेनलिन को भी एक्टिव करना बताते हैं। वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया, लेकिन पूरा आपको मिल जाएगा सोल्यूशन इसमें। अब ये पॉइंट देखिए, ये पॉइंट जो है किडनी के पॉइंट्स हैं, इसी के ऊपर हमारे एड्रेनलिन ग्लैंड्स होते हैं, ठीक है। तो हम इसको कवर कैसे करेंगे, तो इसके लिए ले लीजिए, ये हम किडनी बीन्स को यूज़ करते हैं प्रेशर के लिए, ठीक है। यहाँ किडनी का शेप भी थोड़ा उसी की तरह है, लेकिन उससे कोई मतलब नहीं है शेप से, हालांकि आगे पता चलेगा आपको इसमें, लेकिन कि क्या है जो हम यूज़ करते हैं सीड्स को। तो अभी हमें कैसे इसको लगाना है ये देख लेते हैं। तो ये हमने किडनी के पॉइंट्स निकालने हैं,
तो ये हाथ रख लिया। अब निकालने कैसे हैं पॉइंट्स। ये एड्रेनलिन ग्लैंड जो है इमरजेंसी ग्लैंड्स हैं, तो इसको ज़रूर लगा लीजिएगा। ये नहीं है, माचिस होगा, माचिस की तीली सबके पास होगी अवेलेबल, ठीक है। ये आपको, ये देखिए, ये देख रहे हैं, ये जोड़ है, ये जॉइंट, ठीक। और ये देखिए, ये बीच का देख रहे हैं हिस्सा, ये स्ट्रेट लाइन इधर, और ये यहाँ ख़त्म हो रहा है, जोड़ देखिए, ये ऐसे स्ट्रेट, और ये जो क्रॉस सेक्शन है ये आपका किडनी का पॉइंट है, ठीक है। ये आपकी किडनी के पॉइंट्स हैं, इधर आ रहे हैं। फिर एक ऐसे करिए स्ट्रेट यहाँ पे, ये दोनों बीच के, और ये आ रहे हैं किडनी के पॉइंट्स। तो ये दो किडनी के पॉइंट्स हैं। कैसे, फिर से समझ लीजिए, कुछ आपको ज़रूरत ही नहीं है जो मैं बता रहा हूँ इसमें। इन दोनों के बीच में ये जो गई है लाइन, और यहाँ से स्ट्रेट डिस्टेंस, ये आपका किडनी का पॉइंट है, ठीक है। और फिर ये स्ट्रेट इधर खींच लीजिए, और ये ऊपर, ये दोनों बीच में, दोनों के बीच में ये आ गई है किडनी का पॉइंट। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे प्रेशर देना है और यहाँ पे प्रेशर देना है। अब हमें टेप पे इसको लगा लेते हैं जल्दी से। अलग अलग टेप पे लगा लीजिए या सिंगल, दोनों एक ही साथ लगा लीजिए। तो हमें तो इतना थोड़ा बहुत अंदाज़ा हो जाता है कि कहाँ पे लगाना है, कितने डिस्टेंस पे आएगा। लेकिन आप क्या करिए, एक टेप पे एक भी लगा लीजिए और उस पर एक एक करके पॉइंट को कवर कर लीजिए। ये हो गया, और दूसरा ये कवर हो गया। ये हमारे दोनों पॉइंट कवर हो गए। आपको क्या करना है, इसके मसाज देनी है हल्का सा, और जब आप देंगे विद इन मिनट्स पेशेंट को तुरंत एनर्जी महसूस होगी। पेशेंट की अगर हालत ख़राब है, बहुत ज़्यादा ख़राब है, ये एड्रेनलिन ग्लैंड एक्टिव करने पे पेशेंट को तुरंत मतलब बूस्ट मिलेगा, तुरंत के तुरंत। ये हमने कई बार देखा है, कई बार। और ये इसके मतलब इवन किसी के बहुत कंडीशन ख़राब है, किसी भी प्रॉब्लम में, किसी भी कारण से, इवन बेहोश भी हो गया, एड्रेनलिन ग्लैंड्स को आप एक्टिवेट कर सकते हैं। ये अगर आप समझ लें तो ये बहुत ही अच्छे पॉइंट्स हैं, इनको आप समझ लें, और हर टाइप की प्रॉब्लम्स को ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है। इसी में एक पॉइंट और आता है, फ्लू के कारण हेड का भी होता है, तो मैं वो भी बस लास्ट है वो कवर कर बता देता हूँ। ये आप देख लीजिए, तो ये हेड का पॉइंट है, अंगूठा देख रहे हैं, अंगूठे के सर में दर्द हो रहा होता है लोगों के, तो उसके लिए पॉइंट बता देता हूँ आपको। काली मिर्ची चाहिए, ये काली मिर्ची हो गई। कहाँ लगाया, एकदम टॉप पे लगाया, एकदम टॉप पर, ठीक है। और इसको अच्छी तरह टेप लगा लीजिएगा, ये निकलना नहीं चाहिए। इसको चाहे तो आगे पूरा टेप करके अच्छी तरह एक सिंगल टेप लगा दिया और प्रेशर देते रहिएगा। और शेक करना ज़रूरी है, इसको इससे शेक करना ज़रूरी है एक्टिवेट करने के लिए। अच्छा, ये एक पॉइंट और हो गया। अभी एक कॉन्स्टिपेशन का लोग प्रॉब्लम बता रहे थे कि फ्लू के कारण, तबीयत खराब होने के कारण कॉन्स्टिपेशन भी हो गया लोगों को, तो उसका भी मैं सोल्यूशन नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। ये हमारा हेड का पॉइंट ये पूरा लग गया, ये पीछे का है, बैक का है, और ये फ्रंट का है, आगे का हिस्सा। इसको पिट्यूटरी ग्लैंड भी, यहाँ पे पिट्यूटरी ग्लैंड भी कवर हो जाता है। और ये क्या है, बिल्कुल ही मैं दिखा देता हूँ, पॉइंट ढंग से देख लीजिए। ये बिल्कुल, ये जो जॉइंट है, यहाँ से नेल है, इसके एकदम सेंटर में आ रहा है, ये हमारा पॉइंट है, ठीक है। बस ये जॉइंट है और ये नेल है, इसके सेंटर में आ रहा है, बस ये करना है। इसमें कोई भी वो उसमें नहीं आए। और एक ऊपर है एकदम टॉप पर, ठीक है, जो टॉप का टिप है उस पर लगाना है। ये हमारे हेड के पॉइंट्स हो गए। इससे हेड कवर हो गया, एड्रेनलिन कवर हो गया, लंग्स कवर हो गए,
है ना। अब हमारा बॉडी में जिसकी कमजोरी है उसके लिए मैं अलग वीडियो डालूंगा, और कॉन्स्टिपेशन और पेट खराब होना उसके लिए एक अलग वीडियो डालूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।